एक छोटा हाथी फूलों की घाटी में खेल रहे थे। पैर फिसल गया, नदी में जा गिरे। नदी के मगरमच्छ को देख के डरे। अपने साथी को बुलाया इशारों से, इधर आ, इधर आ, इधर आ। दो छोटे हाथी घूम रहे थे, घूमते घूमते दलदल में जा फंसे दलदल के पास। अजगर को देखकर डरे, तीसरे छोटे हाथी को इशारे से बुलाया, इधर इधर आ। तीन छोटे हाथी खेल रहे थे, खेलते खेलते शिकारी के पिंजरे में जा फंसे। पिंजरे के पास शेर को आते देखकर डरे, छोटे हाथी को इशारे से बुलाया, इधर इधर आ। चार छोटे हाथी झूम रहे थे, घूमते मकड़ी के जाल के पास जा गिरे। मकड़ी के जाल में तितली को फंसा देखकर डरे, पंचवे छोटे हाथी को इशारे से बुलाया, इधर आ, इधर आ। सबने मिलकर जले को तोड़ दिया। सभी छोटे हाथी नचने लगे, सभी छोटे हाथी झूमने लगे, सभी छोटे हाथी गाने लगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें टाइनी बर्ड किड्स चैनल को।